अस्सलामुअलैकुम। इतनी हाइकिंग करके और मेहनत करके हम यहाँ रत्ती गली लेक पहुँचे हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह है नो डाउट, लेकिन बहुत ही मेहनत करनी पड़ी यहाँ पहुँचने के लिए भाई। बूंदाबांदी हो रही है। ये देखें, मैंने छतरी ली हुई है। ये देखें, बहुत खूबसूरत जगह है। अभी दोपहर का टाइम है, 2 सवा 2 हो रहे हैं, लेकिन फिर भी अंधेरा है यहाँ पे क्योंकि पूरा क्लाउडी वेदर है।